I know we've done this in the past. Can you edit this podcast to start with this now? To throw people off even more? And then after that, Aditya Pancholi wali aayegi analogy. And then end mein shayad kuch cricket aa jaye. Maybe. I'll definitely cut this part out so we can share it with others. And एक दफा फिर से I'm hoping के यहाँ भी algorithm हमें help करेगा क्योंकि कुछ दिनों से मैं internet नहीं इस्तेमाल कर सका था और फिर मैं वापस आया और at least मेरी YouTube feed में बहुत ज़्यादा था every Kendrick this explained, Drake this explained, ये वो फलाना ढिमकाना और इसके बारे में मैं सोच ही रहा था and then it hit me, it's actually a very good analogy for the previous ODI World Cup. ठीक है तो stay with me here. तो सबसे पहले शुरू होती है this is where it actually hit me. It's a big three controversy. It's literally using cricket's nomenclature. क्योंकि होता ही है कि कुछ अरसे पहले ड्रेक और एक और रैपर है जे कोल और उन्होंने गाना निकाला था फर्स्ट पर्सन शूटर जिसपे जे कोल कहता है कि आई लव इट वेन दे डिबेट अबाउट हुज द ग्रेटेस्ट एमसी me Drake ya Kendrick or we're the he big three humne apni league banayi he included himself in this like he didn't say that I'm the only one his crime was that he included himself in a group right usne ha to wohi ke big three usne kaha ki hum big three aur hamari apni league hai jo literally cricket mein yahi hai theek hai aur J Cole England hai क्योंकि ना जे कोल ने मतलब कि बातें करने में कि हाँ बिग थ्री है कूल ये वो फलाना ना मगर जब एक्चुअल फट्टा शुरू हुआ ना जब तो जे कोल ने एक डिस्ट्रैक्ट डाला और फिर कहा कि नहीं नहीं आई फील रियली स्पिरिचुअली बैड ये वो और मैं डिलीट कर दिया और वहीं से ना मतलब आई फील इंग्लैंड की भी टीम जो आई थी वर्ल्ड कप में डिफेंडिंग चैंपियन थे ये थे वो थे बट इट लाइक यार साइड पे ना एंड देन finally like so anyways he did that and the beef really starts here Kendrick ek gaane mein kehta hai ki fuck the big three sirf big nahi hai aur J Cole you know phat gayi bhag jata hai aur uske baad phir Drake comes into it aur Drake aur Kendrick ka ek decade se there's a lot of YouTube videos explaining this but sneak attacks kar raha hai aur Drake ke upar ye log kehte bhi hai ki chup chup ke piche se saap wali harkatein karta hai ye wo Drake comes out and you know responds with a pretty funny kind of track ke bhai you know Kendrick tumhara cut chota hai aur main sabse zyada albums bechta hu sabse zyada records hai which makes it clear that Drake is India right like he is the most popular outsells everyone does everything blah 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 theek hai to Drake ka वही था कि ठीक है फाइनल तक पहुंच गए ये वो और फिर आपको याद है फाइनल में इंडिया ने भी पिच बदलने की कोशिश की थी और ड्रेक ने भी एआई पिच का इस्तेमाल करके एक डिस ट्रैक निकाला टूपैक और स्नूप डॉग की आवाज में कि वेस्ट कोस्ट लेजेंड्स केंड्रिक की ले रहे हैं कि यार तुमने अभी तक जवाब क्यों नहीं दिया है और यू नो इतने दिन हो गए ये वो दैट डिस ट्रैक हैड टू बी डिलीटेड द टूपैक शकूर एस्टेट कंप्लेंट जहां तक मुझे था और मतलब मुझे भी था कि यार ड्रेक होम पे खेल रहा है तबाह कर चुका है यू नो जे शाह उसके साथ है एटसेट्रा एटसेट्रा व्हाटएवर एंड केंड्रिक इज अ पुलित्ज़र प्राइज विनर यू नो ड्रेक इवन मेड दिस जोक के जैसे एक डबल एंट्रांडा होता है और ट्रिपल एंट्रांडा तो ड्रेक मेड दिस जोक के हाँ आई एम श्योर तुम क्विंटिपल एंट्रांडे निकाल दोगे राइट पैट कर दोगे ये वो Kendrick comes back with like I think at this point like 4 diss tracks aa chuke and they're just brutal and I'm not main Kendrick ka khas fan bhi nahi tha matlab I know he's very well respected etc ye wo magar this is wild like they at least one of them is a certified great song it's like number 3 on Spotify global list aur pehle bhi shuru karta hai ki yaar tum hamare culture pe ek like you know parasite ho you shouldn't say the n word are you even black ye wo Then he goes into के उसके बेटे से कहता है कि I'm so sorry but your dad is like a horrible person. उसकी माँ से कहता है कि you've raised a horrible person. Like, and then the final one is like he's saying कि Drake runs an underage prostitution ring in Toronto. And के there's people like he posted a picture that's a mole in Drake's
क्लिक सेंट हिम एंड लाइक कि वो आप वो देख रहे थे कि वो पैट कमिंस कह रहा था ना कि बड़ा मजा आता है कि क्राउड को चुप कराने में, मतलब ब्रूटल. Like Kendrick ने बताया कि ब्रो ये ऑस्ट्रेलिया क्या होता है कि ठीक है आपने रैकेट सैकेट बेच दिया ये वो लाइक अगेन मतलब ये नहीं है कि आई नो देयर इज लाइक इंटेलेक्चुअल्स लव केंड्रिक व्हाटएवर आई एम नॉट कमिंग फ्रॉम दैट एंगल आई डिडंट थिंक लाइक आई एंजॉय ड्रेक्स म्यूजिक केंड्रिक की थोड़ी इज ओके बट माई गॉड दीज थ्री सॉन्ग्स यार मतलब कि वो सही आप वर्ल्ड कप फाइनल देख रहे थे कि अब ड्रेक ने जो भी कुछ जवाब शवाब दिया है बट द क्रेजी थिंग वाज लाइक ड्रेक मेक्स एन सॉन्ग अबाउट केंड्रिक्स फैमिली वो सॉन्ग रिलीज होता है और कोई 5 मिनट बाद उसका मच मोर ब्रूटल रिस्पॉन्स आ चुका था विच मीन्स कि केंड्रिक प्रॉब्ली हैड अ मोल दिस इज कमिंस बोलिंग कोहली राइट इन द फाइनल यस इट वाज जस्ट लाइक खत्म कि आपको अभी लग रहा था कि अच्छा भाई ये अब ये चलेंगे एंड वहीं पे मैच खत्म कर दिया उसने लाइक हेलो और वेलकम टू पट्टा फास्ट. मैं हूं अहमद नकवी, मेरे साथ उस्मान समीउद्दीन और हम लोग आपके पास वापस आए हैं हर हफ्ते एक ही वजह से क्योंकि क्रिकेट अभी कोई खास हो नहीं रही है तो यू नो वी ग्रास्पिंग एट सम स्ट्रॉज टू फाइंड रेलेवेंट कंटेंट. ये वाली एपिसोड में या तो आपको बहुत अच्छी लगेगी या आप लोग कहेंगे कि भाई ये फुल इन्होंने मेरा घंटा ज़ाया किया. पिछले हफ्ते की एपिसोड पे कुछ बाबर फैंस ने यही शिकायत की थी कि हमारा इतना घंटा जाया किया है और उस्मान बगैरत बदतमीज. तो हम लोग शुरू करते हैं उस्मान, अब तुम अपनी दिफा दो. लास्ट वीक आई वाज लुकिंग एक्चुअली बिकॉज किसी ने वो क्लिप काट के वही क्लिप जो हम लोग हमेशा करने की कोशिश करते हैं ताकि शॉर्ट्स पे लगा दें यूट्यूब पे लगा दें जो हम लोग निकम्मे ऐसे हैं कि कर नहीं पाते हैं. किसी ने वो एग्जैक्ट क्लिप जो हम सोच रहे थे बाबर पे जिसपे मैंने बाबर को कहा कि वो इवॉल्व नहीं करा है ये नहीं करा वो नहीं करा है. आई जस्ट वांटेड टू क्लैरिफाई के ही हैज ऑब्वियसली ग्रोन एज अ प्लेयर लाइक फ्रॉम व्हाट ही वाज इन 2016 टू नाउ देयर वाज अ पीरियड व्हेन ही वाज अ रियली रियली गुड प्लेयर. लेकिन आई जस्ट माय पॉइंट वाज के आई थिंक बिकॉज उस टीम में उसकी जगह पे उसकी कैप्टनसी इतनी सिक्योर हो गई फिर से कोई कंपटीशन नहीं है उसके लिए तो थोड़ी सी कंप्लेसेंसी आ गई. ही नोज ही कांट बी ड्रॉप्ड एज अ बैक ही डजंट वरी अबाउट दैट ही नोज के पाकिस्तान का वो प्रोबेबली ग्रेटेस्ट बैटर ऑलरेडी है एंड ही इज जस्ट आई एम डिगिंग माय सेल्फ अ डीपर होल aren't I. आई थिंक व्हाट आई शुड डू इज आई शुड रिजोर्ट टू बॉलीवुड एनालॉजीज आई थिंक टू लाइक टू कंफ्यूज पीपल एंड थ्रो देम ऑफ. मेरा बेसिकली पॉइंट ये था. इस पे आई थिंक अहमद का थोड़ा सा स्लाइटली अलग पॉइंट ऑफ व्यू है ओनली इन टर्म्स ऑफ द एनालॉजी. बट मेरी एनालॉजी ये थी कि बाबर आजम मुझे अभी जो बाबर आजम है वो अक्षय कुमार की पहली हिट करियर का एक रिप्रेजेंटेशन है. अक्षय कुमार आप लोग को पता होगा ऑफकोर्स कैसे नहीं पता होगा अक्षय कुमार ब्रोक आउट इन टू बॉलीवुड इन विद खिलाड़ी आई थिंक इन द अर्ली 90s एंड मेड अ रियल नेम फॉर हिमसेल्फ इन दोज फिल्म्स मैं खिलाड़ी तू अनारी आई थिंक ही वाज इन दैट. And you know, yeah, he was yeah, fit, yeah. He was a good looking guy, he had like a nice mullet and stuff and aaya tha unconventional tha, he came from outside of the industry, he came from Bangkok where he had learned like martial arts and stuff. So he had a USP, he was good and he was successful. Lekin ab jo Akshay Kumar hai na, jo ab jo ek ye BJP poster boy, national figure, icon, you know, probably going to be a politician. I think he's given up his Canadian passport also now. Ya wo phir se Indian banna cha raha hai ya kuch uska ye scene kuch chal raha hai. He that Akshay came with I think Hera Pheri or one of the things after that. But there's two distinct good Akshay careers. Ek ye Akshay ki career thi jo khiladi aur ye sab tha. Aur phir ek ye thi jo uske baad se Akshay ki career hui jo ab uski chal rahi hai. Babar Azam is very good. I think he's somewhere here right now. But I think Babar Azam, अगर matches आपको test matches जिताए मुश्किल conditions में आपको tournaments जिताए तो फिर वो ये वाला अक्षय कुमार कर सकता है. उसमें वो full capability है बनने की. उसके और भी जो उसके साथ teammates है वो भी उन्हें obviously they have to help him. He has to be part of a good team. As you pointed out last week, the game doesn't do him any favors by giving him a crappy schedule. कि test match 8-8 महीने वो नहीं खेलता है. Bilateral fazool se khelta hai. He's been effectively banned from the best T20 league in the world.
ये सब डेफिनेटली दिस दिस आर ऑल फैक्टर्स. लेकिन आई लव्ड दिस अक्षय कुमार ऑल्सो एट दैट टाइम एंड आई डोंट लाइक दिस वन सो मच नाउ बट आई डिड लव दिस वन. बट आई थिंक बाबर अभी यहाँ पे उसका वो जो वो लेवल है ना. एनी दैट वाज माय नॉन नहीं बिल्कुल सही क्लैरिफिकेशन बात है, दैट. क्योंकि क्योंकि आई थिंक हम लोग के अगर आप पुरानी एपिसोड्स देखें तो उस पर उस्मान खुद ने कहा था कि बाबर इज लाइक आर यू नो ग्रेटेस्ट ओडीआई बैटर, आई थिंक यू कॉल्ड हिम, एंड यू नो लाइक ही इज ऑन द माउंट रशमोर फॉर बोथ ऑफ अस. तो ऐसी कोई इजिली यू नो विद इन पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट एक बात है, बट उसका ऑब्वियसली उसका अपना जो टैलेंट भी है और उसके मुताबिक डिफरेंट फॉर्मेट्स में किस तरीके से खेलना है, राइट. और यहाँ हम लोग अगर आप व्हाइट बॉल की बात कर रहे हैं तो उसमें भी ओडीआई वर्सेस इन T20s हिज रोल इज वेरी वेरी डिफरेंट. सो ये या सबको मद्देनजर रखते हुए तो उस्मान की नजर में अक्षय कुमार था. अच्छा बीच में मैं एक टैंजेंट ये लेना चाहता था कि आई हैड नेवर वॉच हेरा फेरी, एंड मैंने इस हफ्ते देखी मूवी. एंड ऑब्वियसली जब आप एक बहुत हाइप फिल्म देख रहे होते हैं जो खासतौर पे इंटरनेट पे इतनी ज्यादा मीम भी हो चुकी है कि यू नो लाइक देयर सो मेनी सीन्स दैट आई ऑलरेडी सीन बिकॉज दे आर मीम्स, राइट. तो वो ऑब्वियसली कि बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस थी, एंड आई थिंक लाइक वो 2.5-3 घंटे की मूवी जिसमें पहले 1 घंटा लाइक इट्स जस्ट लाइक रियली ब्लीक वेयर देयर इज जस्ट लाइक देयर पुअर एंड दिस इज हाउ देयर लाइव्स आर मेस्ड अप, और एक की माँ यहाँ है तो एक का ये झूठ बोल रहा है, वो कर रहा है, ये कर रहा है. तो इट टेक अ व्हाइल टू बी फनी, तो पहली मेरी उसकी इससे थोड़ी सड़ गई थी. मगर दूसरा ये भी था कि मैं ये सोच रहा था कि ये आई थी मूवी 2000 में और उसी वक्त बीजेपी यू नो 2 साल बाद पावर में आती है, दे गो ऑन दैट इंडिया शाइनिंग लाइक यू नो मनी विल सॉल्व ऑल आवर प्रॉब्लम्स, दे लूज अस इलेक्शन सेंसेशनली 2004 में. 10 साल तक फिर उनकी हुकूमत नहीं आती, और उस वक्त तक फिर जब बीजेपी आती तो मोदी की शक्ल में आती, विच इज अ कंप्लीटली डिफरेंट बीस्ट ऑल टुगेदर. और ये मूवी ऑब्वियसली स्टार्स टू पीपल जो बहुत बड़ा हिस्सा है इस मोदी वाली वेव के, परेश रावल और बिलखसूस अक्षय कुमार. मगर इस मूवी का मैसेज भी यही है कि जो गरीब लोग हैं वो झूठ बोले एक दूसरे से, माँ से झूठ बोले, किडनैपिंग चल रही है एक छोटी बच्ची की. लाइक इससे एक दिन पहले 2 दिन पहले मैं देखी थी बादशाह. बादशाह में भी एक प्लॉट पॉइंट होता है कि बॉस की बेटी किडनैप हुई भी होती है, बट उसको किडनैप किया होता है COO ने, एंड ही इज लाइक अ बम्बलिंग काइंड ऑफ गाय. और पूरी उसमें दिखा देते कि वो होम अलोन की तरह वो बच्ची जो है वो अपने किडनैपर्स को टॉर्चर कर रही होती है. हेरा फेरी में वो बच्ची इज लाइक ब्लाइंड फोल्डेड एंड लाइक फ्रिकिंग टाइट हैंड्स बैक बाय लाइक मिलिटेंट्स, इट्स लाइक डार्क एज फक. और फिर उसमें वो अपनी उनकी स्कीम उसके अंदर मतलब इस फ्रेमवर्क के अंदर शुरू होती है, विच इज सेल्फ लाइक अ प्रीटी डिस्टर्बिंग थिंग. और एंड में फिर यू नो देर हाउ डू दे गेट अवे विद इट, द रिच इंडस्ट्रियलिस्ट इज लाइक के ओ आई एम सो बेनेवोलेंट आई लेट यू हैव दिस मनी. यू नो तो फिल्म आपको ये बताना चाह रही कि ये देखो टाटा अंबानी लोग ये दुनिया के सबसे अच्छे लोग हैं और पैसे के लिए आपने जो भी करता है दैट्स वैलिड. तो इट्स लाइक यू नो दिस वो एक बड़े हिडन राइट विंग एजेंडा के साथ ये मूवी आई थी जो अब वाजे हो रहा है. मगर क्योंकि मैं ये बॉलीवुड मूवीज बैक टू बैक देख रहा था हम तो लोग आई बात करें क्या सॉ बाबर आजम के बारे में पहले. या यस, तो अभी आपने आपका ज्वाइन करा है पॉडकास्ट तो हम लोग बात अभी भी बाबर की कर रहे हैं. वही आई लव दैट वी बोथ हैव द सेम सेंस ऑफ लाइक नैरेटिव टेंशन, क्योंकि जहां मैं जिस वक्त मैंने मगर कहा दैट्स व्हेन यू इंटरप्टेड एज वेल के यू नो यू स्ट्रेच्ड इट एज थिन एज यू कैन गो, लेट्स गेट बैक टू द टॉपिक. मगर बाबर आजम के लिए जो मेरे लिए एनालॉजी है, क्योंकि मैंने बादशाह देखी थी और हेरा फेरी देखी थी और बीच में मैंने यस बॉस देखी, एंड यस बॉस देख में आदित्य पंचोली इज वाह, द कॉन्ज्यूमेंट यू नो प्रॉब्लमैटिक फक बॉय कैरेक्टर. मतलब ना कि उससे बेहतर मैं सोच नहीं सकता कोई कर रहा हो. ही इज जस्ट सो स्लाइमी एंड डिस्पिकेबल. और मैं ये सोच रहा था कि आदित्य पंचोली जब आया होगा बॉलीवुड में तो वो साउथ एशिया में एक बंदा है जो ना ही सिर्फ गोरा है बट उसकी कच्ची आंखें हैं, राइट. लाइक दिस ड्राइव्स अस वाइल्ड एंड ही मेड इट टू बॉलीवुड. सो ही वुड राइटफुली एक्सपेक्ट के यार मैं मुझसे बड़ा स्टार कोई नहीं होना चाहिए,
राइट एंड इस मूवी में इज अगेंस्ट शाहरुख हु इज लाइक एक नॉट वेरी टॉल नॉट वेरी बफ यू नो ही इज हमला क्वाइट डार्क वगैरह बट हमला शाहरुख कंप्लीटली आउट डाजलिंग हिम. और वहां पे मुझे वो है कि आदित्य पंचोली एट सम पॉइंट एंड हम सॉरी यस बॉस इज नियर द एंड ऑफ हिज करियर मगर शुरू में ही उसे समझ आ गया कि यार जो भी है मेरा एज ए हीरो नहीं बनने वाला और वो विलेन रोल में परफेक्ट लाइक ही इज सो गुड क्योंकि आप उसको देख के यू डोंट वांट टू ट्रस्ट हिम बट यू आल्सो डोंट ट्रस्ट हाउ यू यू नो आपके अंदर जो जज्बात पैदा हो रहे हैं उसको देख के तो ही फाउंड हिज रोल एंड देन ही वाज ब्रिलियंट एट इट. आई थिंक के बाबर के साथ भी यही है कि यू नो बाबर हैज गॉट ऑल द एट्रीब्यूट्स लाइक ही इज हैंडसम लाइक आदित्य एंड ही इज कवर्ड राइज और लाइक आदित्य पंचोलीज आइज मगर बात यही है कि बेबी T20 में आपको कवर ड्राइव वगैरह की इतनी जरूरत नहीं है यू नो तो आपको शायद ओपनर ना खेलें या कुछ और खेलें बट लाइक कि अपना नीश रोल पकड़ना जरूरी है यू जैसे नो कि लाइक ओके आर यू सेइंग जैसे कि शाहरुख खान ने वो जो शुरू में ट्रिलॉजी ऑफ विलेनस रोल्स करे थे उस टाइप आई मीन का ही हैज टू ग्रैब सो ऑन टू समथिंग ओवर शाहरुख शाहरुख इज विव लाइक उस लेवल पे ना कि वो तो उसने दिखाया है कि यार मैं ये भी कर सकता हूँ लाइक बिकॉज एक्चुअली यस बॉस इज क्रेजी बिकॉज यस बॉस इज 97 में आती है आई थिंक तो यू नो द हिस्ट्री ऑफ लाइक डर एंड ऑल दोज एंटी हीरो मूवीज इज नॉट सो लॉन्ग अगो और यस बॉस में पूरा बम्बलिंग क्यूट वगैरह ये वो बट बीच में वो कहता है सीमा मेरे अंदर के जानवर को निकलने पे मजबूर ना करो एंड लाइक he goes into like that psycho Shahrukh mode Range, and you're like whoa okay range. weird and disturbing तो वहां पे आई थिंक शाहरुख दिखाता है कि ब्रो आप विव की तरह ना कि आप मुझे स्पाइसी पिच पे डालो या फास्ट पिच पे डालो कि मतलब किंग किंग है तो ये यानी तो कि मॉडर्न डे कोहली टाइप है विद बाबर द कंपैरिजन वुड बी व्हाट सो बी लाइक कोहली के आई वो गेस टेस्ट या मैच बिकॉज यू नो इन्वेडेड कि उसके आप टी विलनेस में ट्वेंटीज में मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि कोहली और बाबर हैव द सेम गेम और समथिंग बट दे हैव द सेम प्रॉब्लम इन अ सेंस राइट तो वो हाँ उस तरीके में है कि शायद बाबर फैंस के लिए भी ये जरूरी है कि यू नो इट्स नॉट जस्ट बाबर के मतलब आप कह रहे हैं कि यार क्या बात कर रहे हो बाबर परफेक्ट बैटर है ये वो लाइक लॉट ऑफ पीपल माई सेल्फ इंक्लूडेड माइट हैव सेड दैट अबाउट कोहली बट मसला उनकी बैटिंग का T20 के अंदर आपको बहुत ज्यादा वाजे हो रहा है राइट और वही हाँ बात हो रही है कि मे बी इट इज नॉट द मीडियम फॉर यू टू लाइक आई वुड से कि T20 मूवी अगर बॉलीवुड बॉय ने और बाबर एंड कोहली आर ऑलमोस्ट टू मच लाइक गाइस हु थिएटर की एक्टिंग बाहर से सीख के आए हैं लाइक यू नो कि यार ग्रेट यू आर रियली गुड एट दिस बट दिस इज मसाला ब्रो लाइक यू हैव टू बी एबल टू डांस इन स्पैंडेक्स एज वेल यहां पे सुनील नारायण चलता है टॉप ऑर्डर बैटर इज सुनील नारायण हाँ नॉट तो नॉट कोहली और वो बाबर जो मसाला वाला एंगल है आई गेस लाइक वी ट्विस्टेड द एनालॉजी कंप्लीटली मगर आई थिंक ये बात मैं यही कहना चाहता कि मतलब आदित्य पंचोली ठीक है विलेन था और इट्स सो ओल्ड के बाबर के फैंस को पता भी नहीं है कि मैं किसकी बात कर रहा हूं मगर यू नो लाइक वो एक जो उसका जो पीक तीन उस मूवी में के वो जेस बॉस पे वो झूठ चपाट करके जूही चावला के कैरेक्टर को पटा रहा होता है एंड नियर द एंड ही जस्ट लाइक गेट्स पिस्ड एंड ही इज लाइक बस बहुत हो गई शराफत एंड वो दैट फेल्ट लाइक के जब ना जैसे रोहित पाकिस्तान के मैचेस के खिलाफ तीन चार बॉते बॉल ब्लॉक करके एक बार कहता था कि बहुत हो गई शराफत तो ये आदित्य पंचोली कहता है इस फिल्म में तो या यू एंड इट्स बेसिकली जस्ट सेइंग सो द अदर द एट इज दिस द एनालिसिस यू सेइंग दैट अब बाबर का ये वक्त आ गया कि बस वो ये कह के बहुत हो गई शराफत अब मुझे कुछ वैशी करना है बेसिकली राइट बेसिकली यू नो के वैशी बन जाओ या लाइक आई मीन दिस एनालॉजी हम जो भी दे रहे हैं पॉइंट वही कर रहे हैं कि जो जिस तरीके से करंट खेलने की अप्रोच है और खेलने का तरीका है ना दैट्स नॉट आइडियल फॉर T20s नॉट जस्ट फॉर पाकिस्तान आई थिंक फॉर लाइक लॉट ऑफ यू नो कोहलीज डोमेस्टिक एंड आईपीएल साइड शोज द सेम प्रॉब्लम
और क्योंकि आप में इतना टैलेंट है और क्योंकि टीम इतनी अच्छी है कि टूर्नामेंट जीत सकती है, तो एक तरीके से आपका फर्ज बनता है कि यू फाइंड अ बेटर सोल्यूशन, राइट? एंड लाइक वेदर दैट्स अक्षय ब्रांचिंग आउट टू अ कॉमेडिक रोल, या फिर आदित्य पंचोली को एहसास होता कि ठीक है मैं विलेन बन जाता हूँ, या जो कुछ भी आपका है, पॉइंट वही है कि एक हम दोनों की नजर में ना हम ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ पे एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट पे है बाबर का करियर के। ठीक है, आपने पाकिस्तान में अनडाउटेडली आप बेस्ट बैटर हो, कप्तान वापस से हो, सब मकबूल हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, बट वॉट इज द नेक्स्ट स्टेप अप, राइट? एंड यू डोंट हैव द एक्लेड्स, वर्ल्ड ट्रॉफी, या कि इंडिविजुअल वाली क्रिकेट इज अ टीम स्पोर्ट, राइट? सो लाइक इट हैज टू बी अ वर्ल्ड कप, इट हैज टू बी लाइक अ चैंपियंस ट्रॉफी, इट हैज टू बी बिग सीरीज विन इन बट आई सीना मीन और वट वो एवर। बाबर का मैं खुद आर्ग्यू करूंगा, उसके डिफेंडर्स और जो है वो भी आर्ग्यू करेंगे कि बाबर के पास दो आइकॉनिक इनिंग्स हैं दैट आउट ऑफ मेनी ही प्रोबब्ली हैज टू, एक द 196 अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया टू सेव द कराची टेस्ट, व्हिच वाज अगेंस्ट अ सॉलिड ऑस्ट्रेलिया टीम, सॉलिड ऑस्ट्रेलिया अटैक, अमेजिंग इनिंग्स दैट ही प्लेड, ऑलमोस्ट काइंड ऑफ टुक देम टू विक्ट्री. एक उसकी सेंचुरी थी न्यूजीलैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप में एजबास्टन में जो चेस कंप्लीट हुई थी, दैट व्हिच व्हेन आई इवन इज द रोट गोट। व्हेन आई इवन रोट कि दैट वाज लाइक द इनिंग्स दैट काइंड ऑफ सेट हिम अपार्ट. उसकी मैं पर्सनली कहूंगा लॉर्ड्स में एक उसकी 50 थी, बहुत मुश्किल कंडीशंस में उसका हाथ तोड़ दिया था बेन स्टोक्स ने, व्हिच इज ही रिटायर्ड हर्ट, ही वाज ऑन 67 बट ही कुड हैव मेड 100 एंड दैट वुड हैव बीन लाइक अ ग्रेट ग्रेट 100 टू मेक ऑन दैट पिच. ही हैज द इनिंग्स लाइक उसके हैं, लेकिन आई जस्ट फील especially this year I have felt this last year 2023 जो पूरा मुकम्मल हो रहा है, I just have sensed a little bit of complacency, a little bit of not willing to kind of push himself further and harder. And then of course उसका captaincy का जो है that's a valid legitimate excuse. आपको कोई इस तरह से demote कर देता है very publicly, very harshly आपको ऐसे कोई demote करता है at a national level, then of course it's going to hit you. And it's to his credit that like he his demeanor in Australia and the tour right after was pretty good. He was the guy who was keeping Pakistan going in the field for a long time. Uski batting nahi chal rahi thi itni, but he was there doing all those hard kind of things. And then PSL, he had a good PSL. We covered that PSL. Uski takriban hari innings humne dekhi and we saw ki usme intent tha. I just feel like this is the tournament where he gets out of that 49 ball 67 mode in a big game. In a big game, the 50 is not the important thing. In a big game, your intent is going to be important. Or you brought up Kohli, and the argument is similar that the top order anchors. But even Kohli, I think, operates at a slightly enhanced, elevated strike rate level. Like I think uski strike rate is a good 6-7, maybe 10 points higher than what Babar's career strike rate is. Kohli ki specific kism ki problems and that doesn't go off the spin. पोस्ट या आई पावर थिंक कि प्ले मतलब कोहली आल्सो के बाकी बैटर्स की भी बाकी पाकिस्तानी बैटर्स से उसका फर्क वो है, तो वो उनकी कॉन्टेक्स्ट भी जिसमें वो इनिंग्स खेल रहे हैं अक्सर काफी मुख्तलिफ होते हैं, तो या आई रिकॉग्नाइज द लिमिट्स ऑफ दैट कंपैरिजन। इट्स अ लिमिटेड थिंग बट ही जस्ट मे बी इट्स जस्ट दैट वी आर डिमांडिंग और बाबर अब कई सालों से खेल रहा है एंड वी वांट हिम टू आई डोंट नो व्हाट वी वांट हिम टू डू सुपर ह्यूमन स्टफ मे बी वी वांट हिम टू डू दैट नो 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 लाइक आई थिंक दैट्स वी शुडंट फॉल इनटू दैट, क्योंकि एक जैसे कि आज मैं देख रहा था कि बासित अली ने कहा है कि अगर बाबर आजम एक ओवर में 3 लगातार छक्के मार दे पावर प्ले में, आई थिंक राइट, तो वो अपना यूट्यूब चैनल बंद कर देंगे, और अगर वो नहीं मारता तो उसे ओपनिंग छोड़ देनी चाहिए। एंड अच्छा ऑब्वियसली इट्स बासित अली, तो कॉन्फ्रंटेशनल टॉक्सिक एग्रो बात तो वगैरह गोज बाय वगैरह, एंड यू कुड हैव थॉट इट. या मगर आई थिंक कि एक तरीके से इन अ नॉन हॉस्टाइल वे दैट समथिंग एज अ कोच आई वुड रियली एक्सपेक्ट फ्रॉम माय ओपनर्स एटलीस्ट, राइट? और अगर आपके पास एक इतना टैलेंटेड बैटर है जो ये नहीं कर रहा है, तो मे बी देन यू वुड थिंक अबाउट लाइक ओके इसको पावर प्ले में आपको खिलाने की जरूरत नहीं है। फिर जो हाँ पिछली एपिसोड में तुमने भी बात की थी कि अक्सर बाबर विल ट्राई एंड प्ले अ गुड शॉट ऑन अ बैड बॉल रादर देन लुकिंग टू ब्लो इट अवे, राइट? और वही है कि जो एक और भी वही बात बहुत लोग अच्छे से करते आ रहे हैं कि 220 को आपको एक मुख्तलिफ खेल, इट्स अ डिफरेंट स्पोर्ट, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह यही है कि
90 या 50 ओवर की जगह आपके पास 20 ओवर है टू स्पेंड द सेम रिसोर्सेस. एंड सो उस तरीके से मतलब स्ट्रक्चर ही गेम का आपको कह रहा है कि आपको ज्यादा एग्रेसिवली खेलना चाहिए, राइट? और वही कहती कि आपको आई थिंक एज कंज्यूमर्स ऑफ द स्पोर्ट मे बी कि अगर वो 250-300 रन बन रहे हैं 20 ओवर में, शायद दैट फील्स टू मच. सो दैट्स समवेयर वेयर द स्ट्रक्चर मे बी वुड हैव टू बी ट्वीक्ड अगेन. बट जो खेल रहे हैं उनके ऊपर लॉजिक यही है कि आपके पास जो रिसोर्सेज हैं उसका पूरी तरीके से फायदा उठाएं, राइट? तो जैसे कि 180 एट दिस पॉइंट इज व्हाट यू नो इज द एक्सपेक्टेशन इन एनी T20 गेम. The pitch has to be very difficult, or the conditions have to be very unfriendly for you to be falling below that. Is the expectation, I think, all over? Or maybe you get T20I or leagues or year women, जो भी है, but broadly speaking, which हमारी इसी सीरीज के बाद वाजे हो गया था कि कोचिंग स्टाफ में या बाबर के दिमाग में ये हमारी पहुंच की लिमिट है कि 180 हो गया है तो we're you know we're halfway there, we've won the Then it's the match, bowler's the fault. bowler You should. don't win the game, it's the bowler's fault. That's the dangerous thinking there, you know. Okay, आप फिर bowlers को blame करते हैं and the batters sit back and they're not being accountable, you know, for what they're doing. Yeah, आजकल देखो T20 batting में, I know we keep going to this IPL season and I know it feels different, but there are players coming out right now. There are guys who are batting who feel like the template of what टॉप ऑर्डर बैटिंग शुड बी. अभी हमने पहले देखी है कॉलिन मुनरो जैसे हो गए. यू लुक एट राइट नाउ, यू लुक एट थ्री मोस्ट इम्पैक्टफुल गाइज प्रॉब्ली इन द आईपीएल राइट नाउ आर फिल सॉल्ट, सुनील नारायण, पार्टनर्स एट KKR, यू नो, हु आर मेकिंग 100 इन पावर प्लेज एंड स्टफ, एंड जेक फ्रेजर मगर, हु लाइक वेंट आउट एंड प्लेड इनिंग्स द अदर डे इन विच ही अटैक्ट, लाइक आई थिंक ही प्लेड 78% अटैकिंग शॉट्स टू एवरी बॉल दैट ही प्लेड. लाइक Of all the balls that he played, 78% were him attacking, which is like completely unheard of. But, and I'm not saying it's the blanket way to play, because you know, obviously, आपको IPL में pitches ऐसी मिली हैं, आपके पास impact player का बहुत बड़ा फर्क पड़ा है, because you can go out and go completely ballistic, because you know कि आपको अगर if you fall into trouble, you'll have an extra batter from the impact sub, right? You can sub somebody in. But increasingly to me it feels like ये जो ये format है ना, ये इसी तरफ जा रहा. You will somebody like Sunil Narayan to me is like almost perfect top order basher, because he never grew up with serious pretensions to batting. उसमें वो ingrained sense है ही नहीं value हो विकेट का, तो उससे फर्क नहीं पड़ता है. वो विकेट आउट हो जाए ठीक है यार, मैं सुनील नारायण हूँ, मैं अगर मुझसे 20 रन बन जाते हैं तो दैट्स अ बोनस. ही हैजंट गॉट दैट कि नहीं मुझे ऐसे खेलना है, ये करना है. एंड जस्ट लुक एट द रिजल्ट्स ही इज पुलिंग ऑफ. अगेन आउटलायर आईपीएल मे बी दैट्स हैपनिंग विद द इंपैक्ट सब रूल्स एंड पिचेस अदर, यू नो. एंड सुनील नारायण हैज नॉट सक्सीडेड इन टू मेनी अदर लीग्स. बीबीएल में उसकी बैटिंग जहां उसने शुरू करा था वहां 2-3 उसने इनिंग्स खेली है, ये सीजन उसका एक्सेप्शन आ रहा है. बट दैट इज नॉट एन आइसोलेटेड ट्रेंड ऑफ टीम्स लुकिंग फॉर प्लेयर्स लाइक दैट. मैं यही बात पहले करने लगा था कि आप इस आईपीएल और खास तौर पे इम्पैक्ट साहब मेरे ख्याल में डेफिनेटली मेक्स अ बिग डिफरेंस. बट उसको अगर आप साइड पे भी रख लें तो जो पहले हम बात कर रहे थे कि बॉलर्स को ब्लेम करते हैं, T20 इज नॉट अ गेम वेयर यू कैन स्ट्रैटेजाइज टू विन विद बॉलिंग. यू कैन हैव स्ट्रैटेजीज या आपके जो भी टैक्टिक्स अपने बॉलिंग के बारे में, और उसमें अगर वो चल गए तो मे बी यू नो आप बहुत कामयाब होंगे, आप 140 पे ऑल आउट कर दें या कम पे कर दें जो कुछ भी. बट ये नहीं सोच के जा सकते कि यू नो हम हमारी बॉलिंग बहुत अच्छी है वगैरह वगैरह, क्योंकि शुरू से भी और खास तौर पे जिस तरीके से उसके रूल्स अभी बन रहे हैं, लाइक इट्स ऑल अबाउट ऑफेंस, राइट? विच इज बैटिंग, कि वो उस पर आप फोकस नहीं कर रहे हैं कि ज्यादा बैटिंग को आप किस तरीके से मुश्किल करें या बॉलर्स के लिए आसानी कर दें, वहां सोच नहीं जा रही है. लाइक इतने अरसे बाद जब वाइट के बारे में अब थोड़ी सी उन्होंने बॉलर्स को हल्की सी मार्जिन दे दी है कि अगर वो उस तरफ हिल रहा है बैटर तो फिर आप जो है वो वाइट को तो कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक एडजस्ट कर देते, वरना आप वो भी नहीं कर देते. तो ये सोच ही आपको कि अगर एक दफा आप देखते हैं कि T20 किस तरह से खेली जा रही है, तो उसमें सबसे अहम चीज यही है कि मैचेस जिताएंगे आपको अपनी बैटिंग से. यू नो द बेस्ट बॉलर्स इन द वर्ल्ड आर वेरी लाइबल टू मे बी कंसी हैव लाइक
7 runs of their first 3 overs and then go for like 30 in their last. Yeah. So if you want to call that a collapse, you don't see a similar thing happening with batting. Zero pe 8 bande out ho gaye, but bowling traditionally economically karana T20 mein mumkin hi nahi hai. Agar hum keh rahe hain ki 180 paar hai ya 160 paar hai, so that still means that everyone's going at 8s and over, right? Eight like to that's nine over. Yeah, so straight away like kya aapke paas while I was doing the, and you know, we don't just mouth off about these guys, thodi bahut research hum log karte hain jo iski credit milni chahiye jo nahi hota hai. But the weirdest fact, or actually no, the most telling fact I found, at least, and this is not just down Babar, of course, because he's only the captain of his team, and there's 10 other players there. But you know, he does have a lot of say in who gets selected, how they play, is sab impact hota hai. The biggest fact that I found, the most telling thing was ke Babar ki captaincy mein, T20 captaincy mein, Pakistan ki runs per over jo score karte hain, has actually gone down a little bit from the Sarfraz era. Now, Sarfraz was leading the team in a totally different era of the game. You know, 2016 to 2018 was a different era of T20. Us waqt ye batting jo ab ho rahi hai, jo sab, you know, aur nikal gaya aage, wo nahi tha. Under Babar, Pakistan's run rate has actually gone down slightly. I think it was like 8.5 under Saifi, and then Babar ke era is like 8.34 or something. Which I just found really surprising, because you feel like, yeah, us waqt se Pakistan ke paas khud enough batters aaye hain who can push that run rate up, who are becoming more and more like the T20 batters that you see everywhere. And yet somehow, and we know how, but yet somehow I still feel compelled to say, Pakistan ki actually run rate kam hui hai in the modern age, which, you know, take it how you will, he's also like not got a great win-loss record as a captain. I know he's taken the semis and the finals, which are achievements. Some people will not say that they, in fact, some people, main keh raha hun, Pakistan ka apna own Aditya Pancholi, real Aditya Pancholi villain, Imad Wasim, just yesterday or the day before, was speaking to Daniel from Cricket 4 and said, great headline, what a superb all-time headline he gave. Ke boss, semi-final finalists ko hi nahi yaad rakhte hai, sirf champions yaad rakhte hai. And you know, to me, when I first read it, Daniel passed it on, when I first read it, to me it was like an instant dig at this whole era. And I know he's had history with Babar and stuff, but it was just an all-time burn quote. Ke ye dekho boss, semi-final final ko nahi remember karta hai, champion ho, phir baat hogi. And Imad Wasim says that off the back of like a month of having become PSL champion and being the man solely responsible for it. So, you know, he knows what he's talking about. But yeah, I'm saying, so, you know, maybe that's a segue into Imad and the Pakistan squad for the T20 World Cup or not. And also just to get out of like Babar discussions. He's a great batsman. I wish and I hope that he becomes even greater than he is. That's my bottom line. How's that? That's nice. That's pretty reasonable. Nice. Yeah. No one will bother focusing on this. It's all about Aditya Pancholi. For sure. So yes, let's talk about the squads. So Pakistan have not picked a squad yet for Brilliant. The whole world picked a provisional squad. The deadline thi May the first ki. Takriban puri duniya ne apna squad announce kar diya, lekin Pakistan ne rightly, like it was some, but you know, they made it sound like it was some grandmaster chess move. Ke hum abhi nahi announce karenge, because hume zarurat nahi abhi announce karne ki, hume abhi sirf ICC ko naam dene hai, aur wo hum baad mein waise hi change kar sakte hain, aur jo actual deadline hai squad announce karne ki, wo 24 mein hi hai. So we are talking about a Pakistani squad that has not actually been picked yet, but of which we have like a rough idea of how they will go, I think. And like, just the first up thing I wanted to say was, it's good that they have, you know, Abrar bhi hai, Usman Khan bhi hai, Azam bhi hai. These guys are pending injury. Azam is pending injury. Rizwan is pending injury. Irfan Khan Niazi is also pending injury. Haris is back in the squad, recovered from his shoulder. Abbas Afridi, Mohammed Amir, Imad, of course, is there. Salman Agha is there. Usman Khan, I was happy to see, because I was worried
इतना हमने बोला है, इतना कहा है कि यार बेचारा उसने क्या कर दिया. He didn't have a great series against New Zealand, but they have persisted with him. And I think he was, like, from what I heard, he was a little bit worried ke shayad wo na pick ho. And, you know, immediately thought, kya ho gaya? PA UB, yaar, maine wahan se tumne sab jo meri ties thi wo kaat diye hain quite acrimoniously. And now I'm stuck with this country that is, like, notorious at not always, like, being consistent with selection and stuff. But he's been picked. It's good to see. He has more chances. He does well. He gets on the plane to the US and the West Indies. You know, there's not really anything that really stands out in that squad. Salman Ali, Hasan Ali is back. I guess that's the one kind of thing. Hasan Ali, I think 2022 ke baad pehli baar koi Pakistan ki T20 squad mein aaya, which I feel like they've picked him right now as cover for the various injuries, and that he probably will not make it to the West Indies. I feel that's my, like, gut feel of it, is that he probably won't make it to the West Indies. But he's there in the squad right now. या आई थिंक के मैंने भी जब हसन अली का नाम देखा था तो पहली चीज जो गलती जो पूरी आई गेस पाकिस्तान क्रिकेट में सभी करते हैं कि पहली मेरे दिमाग में आया था कि जो वर्ल्ड कप ओडीआई वाला इसने हाल ही में जब खेल रहा था राइट और वाजंट बीइंग एबल टू ऐड मच टू द टीम और उसके बाद फिर ऑस्ट्रेलिया वाले टूर में उसकी निहायत ही बैड लक थी कि वो हर दफा उसी के खिलाफ रिव्यूज ओवरटर्न होते थे वगैरह वगैरह बट वही थी कि लाइक आई थिंक ऐसा मेरे दिमाग में कोई फॉरेन चीज नहीं आई थी कि अच्छा सेलेक्टर्स ने क्यों इसे मौका दिया और फिर बिल्कुल यही वाली थ्योरी समझ आती है कि पाकिस्तान में फास्ट बॉलर्स की इतनी इंजरीज हैं कि अनदर न्यूज जो आई थिंक जो क्रिकेट के खपती हैं उन्होंने इंजॉय की होगी कि तीसरी दफा डॉक्टर सुहेल ने इस्तीफा दिया है PCB से मतलब दूसरी दफा दूसरी दफा कोविड दिस दिस एंड दिस दैट्स इट कोविड और ये शाहीन पे नहीं दिया था नहीं शाहीन पे शाहीन पे ही वाज देयर ही वाजंट देयर ही हैड लेफ्ट बाय देन शाहीन हसन अली जुनेद हसन अली के वक्त हसन अली जो पहली इंजरी हुई थी उस पे थे और सब जो इंजरीज थी उससे पहले उस पे वो शामिल थे ही वाज इन्वॉल्वड But this Shaheen one was in the gap between when he was out and Rambo tha na, Rambo tha chairman. So Dr. Sohail had resigned in Waseem Khan and Ehsan Mani's tenure when the COVID season happened in PSL. And then he came back under Najam Sethi. Big mistake, Sethi's up. And then now he's... Sethi's have brought back Dr. Sohail. He ended the... He brought back the departmental system. Matlab... Yes. Yeah, some all timers there. Some all timers there, and you know the thing I loved about the PCB press release was that it was completely damning all the way through. Okay, you know our committee, medical committee, found that the director of health, unka naam nahi liya, director of medicine and health, but not taking Dr. Sohail Salim's name, ke unhone galat surgeon ko inexperienced surgeon ko अपॉइंट करा सर्जरी के लिए और बहुत देर से काम डिले के बाद काम करा और ये सब और वो सब ये सब बोल दिया डैमिंग इंडाइटमेंट ऑफ ऑल दिस और फिर लाइक मे बी द 12th एंड लास्ट पैरा मीनवाइल डॉक्टर सुहेल सलीम हैज रिजाइन सो व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट पैरास 1 टू 11 इट्स लाइक यू नॉट टॉकिंग अबाउट डॉक्टर सुहेल सलीम एट ऑल व्हाइल यू आर एक्चुअली टॉकिंग अबाउट हिम एंड देन एट द एंड मीनवाइल डॉक्टर सुहेल सलीम has resigned. So, I mean, you know, it makes it... I remember we once did a list of those top 10 PRs, press releases. Yeah. I think it's 16, 17 number pe aayega. Just for that, purely for that last, like the... It's almost like they're talking about a separate subject. Ke, achha, haan, ye, aaj itwar hai, itwar ke din hum log khana khate hain. Aur meanwhile, dunya khatam. <It's just> like, आई फील 16-17 से काफी ज्यादा ऊपर आएगा खासतौर पर जब आप देखेंगे कि एक्चुअल लाइक लोगों के करियर और जिंदगियां और जिस्म तबाह कर रहे हैं लाइक इट्स वाइल्ड दैट ही इज बीन डूइंग दिस रिपीटेडली इतनी सारी इंजरीज पे लाइक वी एंड देयर वाज ही हैड मेड सम पॉइंट्स इन सम ऑफ द रिपोर्टेज ऑन द इहसानुल्लाह केस ही हैड मेड सम पॉइंट्स
in his defense, of course, which were okay. I don't remember quite what those points are, but ek do the points jo ki sahi the. One point was that Ehsanullah did not listen to and follow the rehab that they had set out. Uska counter ye hai ki Ehsanullah bhi ek Pakistani fast bowler hai. Usne bhi dekha hai ki ek line lagi hui hai Pakistani fast bowlers ki, jinhone ye rehab advice leke apni career tabah kari hai. To main ye rehab advice in doctor se kyun lu? मैं नहीं करूंगा प्रॉब्लम, क्योंकि रिहैब एडवाइस होगी कि छुरी लेके अपनी उंगलियां काट लें. It sounds like maybe not. Maybe not this time, doc. But, yeah. You know, yeah, it's something like, you know, it's not, I guess on this podcast, if anywhere we can make it like this, but it's just very sad that the PCB over the years has allowed a situation to develop where they're clearly got a medical department that is not up to date, that has not been working in the best interest of a lot of your prized assets, and they've let it continue. Not only have they let it continue, they have enabled it to come back and continue. And I just, like, it is damning of the PCB itself that they had to come to this point, you know, to this report. It's and kuch pata nahi PCB ka ki wo agla jo unka medical head hoga wo isi committee se bhi koi hoga. Ye jo teen man ki independent committee ne banayi hai, इसी से किसी को निकाल के रख लेंगे और फिर लोग कहेंगे कि भाई अगर इन्होंने फायर करा है इस डॉक्टर को और अब वो खुद बन गए हैं डॉक्टर, तो ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं हुई जैसे कि मिसबा ने कोचिंग कमेटी में बैठ के मिकी आर्थर को कहा था कि नहीं, मिकी आर्थर को निकाल देना चाहिए. ओ मीनवाइल हम मिसबा को अपॉइंट कर रहे हैं इसको टू काइंड ऑफ रिप्लेस हिम, यू नो. सो आई वुड नॉट बी सरप्राइज, आई दिस थॉट हिट मी द अदर डे कि ये लोग इसी कमेटी से एक अगर सुनील नारायण कह देता कि हाँ मैं वापस आ रहा हूँ वेस्ट इंडीज में, तो फिर मैं और भी लाइक करता. But I'm still liking West Indies. You know, Dre, man. Dre is, like I said, main West Indies ke squad ko dekh raha tha, and it suddenly struck me, he's the only guy now who remains from that golden generation jisne 2012 mein aur 2016 mein T20 World Cups jeete the. He's the only guy who remains from that generation. And then I was wrong. I realized I was wrong because who's the other guy who's also been in those two? Like Jonathan Charles. Yes. And I swear to God, if we had not discussed this, then there's no way you would have guessed, or anyone would have guessed. Yeah, yeah, yeah. Come on, give me like an American sports analogy for a guy who's just like gone by unnoticed as like a multiple world winner. कौन है, कोई होगा, कोई ना कोई तो होगा. यकीनन यकीनन ऐसे बहुत सारे होंगे जिनके सस्ते सस्ते उन्होंने उठा लिए. I get what you're saying. So West Indies looking good. India look like a slightly elevated Pakistan, क्योंकि भी top order की वही issues हैं. Although ये मैं गलत कह रहा हूँ, Rohit has been striking harder in the power play, and they've got Yashasvi Jaiswal. Kohli is still striking harder than most Pakistani batters do anyway. उनकी bowling भी तो थोड़ी सी हल्की लग रही है actually. Although they've gone like spin heavy, fast bowling में they've had to go on Siraj, who's not had a great IPL and doesn't have great T20 figures maybe. Bumrah, of course, makes up for everything. But, you know, I think this IPL has shown ke aap, agar 4 over bhi aap chhod dena as a batter, ek innings mein, to aap 16 over mein jitne run maar sakte hain. Yani 4 over mein, if Bumrah goes for 6 and over, the other team can still target like 250, legitimately. You know, so 224, 226 of the other 16 overs, wo abhi bhi ho sakta hai. So, India ki bowling, jo thodi si, I mean, the spinners, you know, Kuldeep is in great form, Chahal has come back. They're missing. Pandya is not in great form. Unki jo ek issue thi Shivam Dubey ke saath. Main kitni detailed analysis kar raha hu. I mean, tum hairan nahi ho rahe ho ki IPL mein main itni detailed analysis kar raha hu. Shivam Dubey, unki issue ye hai ki he is an all-rounder on paper, but because of the impact sub rule, he only bowled his first ball in the IPL like 2 games ago, and he got hit for 4 off the first ball. But took a wicket off the second. What a filthy, wide, long hop got cut away, and then second ball bowled a beauty and got a wicket.
तो इंडिया का ये लग रहा है. द अदर बिगेस्ट थिंग रियली वाज के ऑस्ट्रेलिया डिडंट पिक जेक फ्रेजर मैकगर्क, व्हिच इज वेरी ऑस्ट्रेलिया ऑफ देम टू नॉट डू इट. यू नो, पूरी दुनिया पागल हो रही है, सब जवान कह रहे हैं क्या तुम लोग, ये ऑस्ट्रेलिया बैठे हुए जॉर्ज बेली कह रहे हैं कि यार हमने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीती है, हमने वर्ल्ड कप जीता है, 2.5 साल पहले हमने T20 वर्ल्ड कप जीता था, एक बदतरीन टीम के साथ हमने T20 वर्ल्ड कप अनफेमिलियर कंडीशंस में ऑस्ट्रेलिया में जाके जीता था, वी नो व्हाट वी आर डूइंग. तो अगर हम नहीं पिक कर रहे हैं उसे तो आप हमें डाउट ना करें बेसिकली. यू नो, सो दे हैव पिक्ड हिम व्हिच इज द बिगेस्ट डील, दे गॉट अ गुड टीम अदरवाइज. मगर मुझे ये लग रहा है कि उनकी इतनी अच्छी टीम है कि वो शायद इस बार ना जीते. यू नो दैट द कॉन्वर्स रूल काइंड ऑफ अप्लाइज, कि इतनी अच्छी टीम है, एवरीवन थिंक्स दे आर गोना विन एंड दे आर वर्ल्ड चैंपियंस एंड एवरीथिंग, सो दे माइट नॉट विन. England, Jofra Archer is back, which is nice to see. Really, really looking forward to seeing Jofra bowl again. I hope, touch wood, inshallah, sab cheez kar do, thu kar do, ke he stays fit and you get to see him bowl, because, man, Jofra jaisi side, like in world cricket, there's very few guys who look as good and bowl as well as he does. Yeah. Like doing it. Yeah. Be great to see him. England, I don't know, they'll go in complacent. Then suddenly they'll be like, oh, England to are gearing up to be the white ball monsters. And then they'll lose and they'll be like, yeah, we don't care about this format anyway. We've got baseball. So, unke saath ye scene hone wala hai. Aur sab team, mujhse ab analysis nahi hogi Papua New Guinea ya Uganda ki. Halanki ek cheez, interesting cheez hai Uganda ki team mein, apparently, Hunza Valley ka ek player hai Uganda mein. Uganda. Oh, wow. He might be the first player from Hunza to be playing international cricket anywhere, by the way. I don't remember his name. And I first apologize. Male player. Yeah, first male player. Sorry. Yes, sorry. Yes. Good correction. First male player. I think. Yeah, female team. Hai. And there's also a guy who's 43 who's playing for Uganda. So I like that as well. I love that. Main ye bhi kehne laga tha ki, I think is analysis pe, obviously, ऑस्ट्रेलिया इंडिया इस पर मैं थोड़ी सी आगे जाके बात करूंगा. बट वेस्ट इंडीज प्लेइंग एट होम इन दिस फॉर्मेट, और यू नो के थोड़ा सा एक दो अच्छे टूर्नामेंट्स नहीं गए हैं उनके. हाँ. और खासतौर पे जब मैंने स्क्वाड में देख रहा था तो मैं सोच रहा था कि मतलब एट सम पॉइंट ऑल ऑफ दीज गाइज वर काइंड ऑफ लाइक द you know, ooh, CPL ki nahi find, like Shimron Hetmyer hai, ya Sherfane Rutherford hai, wagaira. Guys who, a lot of these guys have played in the PSL, but mujhe hairat ho rahi thi ki Roston Chase aur Jason Holder dono squad ka hissa hai. Who, you know, it speaks so much of their careers as well, ki they were like the test kind of mainstays, or I had looked up their T20 as well, like they I think Holder's played for some international leagues. Yeah. Roston Chase, until recently, as far as I know, had not. No, I don't think like, I checked maybe 6 months ago for something else and many hadn't. But I could be wrong. Point ye hai ke West Indies ki team, you know, they, as you said, ke like jo all-time great kind of format case players, so usme sirf maybe Dre is the only one who's obviously there. There's a lot of guys over here jinke par bahut arse se tawakkuat ye thi ke ye all-time great honge format ke. I feel playing at home, nothing is more romantic or sexier. Obviously, in our lifetimes, we've seen a World Cup in the West Indies that was one of the most traumatic for a Pakistani fan. Not just for the results, but obviously like a literal death with you. That's the level of trauma involved. Yeah. But thodi si agar hum baat kare Dre ke baare mein, because we were discussing that the other day as well. And like, I think I'd like you to talk about the cricket aspect of it, because two things I want to say. One, as a player, as in terms of his skill set, that he can do 140 plus bowling and he can hit the biggest sixes in the world. He bilkul lagta hai ki aap usko 75 ki Clive Lloyd ki team mein dalte hain ya mid 80s ki side mein dalte hain. He fits. Like, he's 100%. He, Dre there, is, right? Dre Russell is like, I almost see his career. He's like the first, he's 36 now, by the way. 36 years old, Dre Russell. He is the first, I think, truly postmodern cricketer. Yani, you know, tests were never, test long form was never an option. Really, I think he's played one test, barely any first class cricket.
Now, one day mein khela hai usne, theek thaak khela hai, but even that, I think he's only played 56 ODIs, which is not a huge amount of ODIs, right? For somebody, he is like out and out a T20 cricketer, fit and built for purpose, basically. Usse aap 4 over extreme pace bowling karwa le, aur aap 4 over ki extreme power hitting usse karwa de, and he can win your tournament with that, basically. And, you know, that's not to, like, main 4 over keh raha hun, that's not to, like, denigrate his skill set. His skill set is just different to what we have ever seen in any other cricketer. He, you know, he hasn't needed to do anything else. Iski jo shuru mein career mein jo uska winning record tha was ridiculous. I think he went for a stretch where he won a league in every team that he played for, right? For the first, like, he won the T20 World Cup, then he won like maybe 4 leagues in a row. Then something like that. He'd won the PSL, he'd won the IPL, yeah, and the CPL. Yes, and he won the T20 World Cup. And the T20 yeah. World Cup. And he is like an... I don't think there's any qualification needed that he's an all-time great. Like, the stuff that he did, the stuff that he can do. This guy's career strike rate is like 169, man, with the bat. 160, 169. That's insane. And a guy who can bowl a mean-ass bouncer, used to be back in the day very athletic in the field. Up thoda sa because of his knee injuries and stuff, he's had to kind of slow down. But like, still, like, you know, even this season, at the age of 36, he's rocking it at the IPL. He's, like, you know, making an impact for KKR. Bowling when he needs to. Doesn't bowl his full overs. But when he bowls, he takes wickets. Batting lower down, he does exactly what's needed, like what it says on the tin. He is, like, you know, West Indian great cricketers. And some people will kind of belch at this. But West Indian Caribbean great cricketers ki legacy, agar dekhein, jo aa chuke hain, you know, right the way from George Headley and Leary Constantine, and he's very much Leary Constantine type, you know, like a path-breaking, mold-breaking guy. Then the fast bowlers, Wave, Clive, all these guys. He's in that lineage. There's like no doubt about it. Ye format alag hai, but he is very much in that lineage as one of the all-time greats. नहीं बिल्कुल. आई थिंक क्रिकेट की एक बड़ी खुशकिस्मती है कि वेस्ट इंडीज की टीम हमेशा से रही है जो जहां से आपको इतनी इनोवेशन वगैरह दिखाई देती है, क्योंकि वही पोस्ट मॉडर्न क्रिकेटर कहना और उसके टेस्ट और वनडे के स्टैट्स में एक चीज लोग अक्सर कर देते हैं कि ना ये इसकी इसका ब्लेम प्लेयर पर डालते ना कि वो इनको टेस्ट खेलने का शौक नहीं है, पैसे के पीछे भागते हैं वगैरह वगैरह. मैंने रियली आपको पता चल रहा है कि क्रिकेट की अपनी प्रायोरिटीज क्या हैं एज अ स्पोर्ट, राइट? कि वेस्ट इंडीज को टेस्ट खिलाने में मेकिंग इट फाइनेंशियली वायबल, मेकिंग गवर्नेंस बेटर एटसेट्रा वाज नेवर अ कंसर्न फॉर द स्पोर्ट. एंड लाइक इसके करियर में इसके सारे पीयर्स के दे हैव ऑल डेल्ट विद लाइक हॉरिबल लीगल डिस्प्यूट्स, राइट? तो उस सबके बाद, क्योंकि आई थिंक वही मेरी नजर में आप इसको अगर 70s या 80s में खिलाते तो प्रॉब्ली इसको यू नो एज अ पेस बॉलर यूज करते हैं जिसको आप 7 पे भेज दें, व्हिच लॉयड्स टीम हैड दैट एज वेल, कॉलेज नॉट कॉलेज किंग बट लाइक दे हैड लाइक अ बंच ऑफ हिटिंग ऑलराउंडर्स, राइट? तो ऑब्वियसली ही वुड हैव हैड अ डिफरेंट आउटकम. मगर मेरे लिए जो एक वही कि लोगों को जब टेंशन होती है कि T20 बदल रहा है और क्रिकेट का पास्ट और ये और वो, ड्रे इज एन एग्जाम्पल कि there are some core skills that even in T20, like deployed differently, are similar to things that like test greats in the past might have had, right? Or at least like with Drake ki bowling mein aapko ye dikhai deta hai ki theek hai wo us kisam ki spell nahi hogi jo test mein ho rahi thi or whatever, but like us kisam ki skill aapko dikhai deti hai, right? Aur dusri baat mein jo mujhe hamesha yaad rehti hai, which is आई थिंक लाइक पाकिस्तान क्रिकेट के अंदर भी स्वैग और स्वैगर का हम लोग इतनी बात करते हैं और इतनी अहमियत देते हैं, और जो ये एरा था जब एक्साइल का, तो उसमें एक चीज सबसे ज्यादा नजर आती थी, एंड इनफैक्ट इंडिया के एक मैच के बाद एक स्टार पाकिस्तानी प्लेयर ने हमारे एक दोस्त के सामने यही कहा था कि जो है जब वो मैच शुरू हुआ था हमारी टांगे कांप रही थी. और उसकी बहुत बड़ी वजह यही थी कि हमारे प्लेयर्स जो थे वो खाली खाली स्टेडियम से मैचेस खेल रहे थे, बड़ी टीमों के खिलाफ मैचेस नहीं खेल रहे थे, दे जस्ट वांट गेटिंग एक्सपोजर, राइट? लाइक वो जब आप बच्चों को बाहर पढ़ने भेजते हैं कि एक्सपोजर मिलता है, एक्सपोजर मिलता है, तो उसकी
एक बहुत बड़ी वजह यही होती है कि जब आप एक नई सिचुएशन में आएंगे, आपको उस पर हैंडल करना होगा, तो यू ग्रो एज अ पर्सन. When the PSL came around and you know all of us had been advocating about why it's important, my favorite kind of anecdote was ke Islamabad United ki team ke boys jo hain wo ja rahe the, unka day off tha ya kya tha, unhe shopping karti thi aur Dre shopping karke shayad aaya tha and wo usse kehte hain ki acha ye kya brand hai aur kya brand hai aur ye aur wo flana dukana to, and he explained to them ke acha dekho jaise mere headphones hai जिनकी मुझे जरूरत है एंड दे नीड टू बी गुड, तो वहां पे मैं ब्रांड जाके खरीदता हूँ. बट जैसे मेरी बेल्ट है, मैं कभी बदल रहा हूँ ये वो, तो वो मैं जाली भी खरीद लूँ तो फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं ब्रांड हूँ. लाइक मैं पहन रहा हूँ तो ये चीज कूल होगी. एंड इस्लामाबाद, आई ऑब्वियसली दिस इज नॉट द रीजन कि वो जीते पहली PSL, मगर कुछ ही महीनों बाद शादाब खान as a kid bowling against Yuvraj in the final of the Champions Trophy insisting hey, review lo matlab you know ki wo direct line ek tarike se meri banti thi ki in players ko Dre jaise bande ke sath jab exposure mil raha hai na, usse jo aapka confidence badhta hai ki yaar Andre Russell mujhe advice de raha hai, Andre Russell meri shopping critique kar raha hai, keh raha hai ye acha lag raha hai bura lag raha hai, is completely different than coming up against the same guys in the domestic circuit or you know like the Sri Lanka ki second team wagaira ke sath aap two match series khel rahe hain ya jo kuch bhi, to wahan pe aur Pakistan akeli team thi jo IPL wagaira se cut short off thi, to it made a big difference to these players and I feel that to me was like you know that was when I realized that to my mind was like yeah this guy, because he was in the middle of his crazy run as well, Dre is like he gets what it means to be a superstar. And it's very different from like, you know, someone like Chris Gayle and Dwayne Bravo who used to tournament pe the naach gana, you know. But he's always been box office. And obviously this generation has been box office as well. And usi wajah se main to bahut chahunga ki ye log World Cup jeet jaye. You know, usi tournament, usi season se actually mujhe yaad hai, pehla jo season tha 2016. जो ये इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए खेल रहा था PSL में, आई रिमेम्बर स्पीकिंग टू आई थिंक चीमा हु वाज सेइंग कि यार हमारे प्लेयर्स ने जिस तरह की यू नो ड्रे यूज्ड टू गो इनटू नेट्स एंड जस्ट डू रेंज हिटिंग, यस एंड दैट्स ऑल ही वुड डू, ही वुड नॉट बी लाइक यू नो आई वांट टू हिट सम कवर ड्राइव, ही वुड जस्ट बी मुझे छक्के मारने, मुझे सिर्फ ये प्रैक्टिस करना है, मेरी मिस हिट भी जाएगी चक्की, आई डोंट केयर, आई जस्ट नीड टू कीप हिटिंग. एंड चीमा मुझे याद है कह रहा था कि यार हमारे प्लेयर्स ने और मैंने भी ऐसा कुछ कभी ट्रेनिंग, ऐसी किस्म की ट्रेनिंग कभी नहीं देखी है. यू नो सो दैट इंपैक्ट आल्सो व्हेन यू आर इंपार्टिंग दिस कि दिस इज हाउ आई प्रिपेयर, यू नो यू डोंट नीड टू बी प्रिपेयरिंग विद इंतखाब आलम थ्रोइंग यू डाउन एंड यू प्लेइंग द परफेक्ट कवर ड्राइव विद एल्बो अप एंड ऑल, दिस इज हाउ आई प्रिपेयर एंड दिस इज व्हाई आई एम अ चैंपियन. एंड सो ऑब्वियसली दैट हैज एन इंपैक्ट ऑन यंगर गाइस, राइट, दे आर लाइक ओके अच्छा ये हमें करना है, ओके यू नो सो दैट आई रिमेंबर दैट अबाउट ड्रे एज वेल एज लाइक यू नो 100 परफॉर्मेंसेस. एंड West Indies have actually got a pretty decent squad, by the way. मैं अभी इनका squad देख रहा था. They've got Robin Powell as the captain. They've got Hetmyer. They've got Pooran. Shea Hope has upped his batting like serious degrees in the IPL this year. Brandon King उनका अच्छा है. Johnson Charles, undersold legend. Dre himself. I feel मुझे इस West Indian team की जो सबसे अच्छी vibe याद है ना कि इसमें बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके poker faces legendary हैं. छक्के मार के इट्स अ वंडरफुल टीम मैन. अजारी जोसेफ इन द अटैक, शमार जोसेफ यू नो ऑल्दो ही हैड लाइक अ पुअर स्टार्ट इन द आईपीएल एट लीस्ट, बट यू नो ही इज लाइक ही इज समबडी यू वांट टू वॉच, लाइक आई विल बी टू वॉच शमार जोसेफ बॉल फॉर श्योर ऑल द टाइम, यू नो. सो आई थिंक दे गॉट अ गुड साइड, दे एक्चुअली गॉट अ गुड साइड 100%. दे कैन पुल ऑफ लाइक अ थ्री पीट, इज इट ओनली 3 इयर्स इन अ रो इज इट थ्री पीट, नहीं, यस. Yes, well, it depends, you know. It's a thing, yeah. चलो हाई स्ट्रीक ऑफ टाइटल्स कर ले, जो भी तीन बार अगर वो वर्ल्ड चैंपियन बन जाए एंड साइंस ऑफ इन द वेस्ट इंडीज एज दैट, देन दैट वुड जस्ट बी लाइक द मोस्ट फिटिंग लेगेसी आई थिंक फॉर ग्रे. इंशाल्लाह, आमीन. या दैट्स ऑल फॉर दिस वीक्स बट्टा फास्ट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड वील सी यू अगेन वेरी सून. बाय बाय.